أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين اللهم عرفني نفسك فإنك إن لم تعرفني نفسك لم أعرف رسولك اللهم عرفني رسولك فإنك إن لم تعرفني رسولك لم أعرف حجتك اللهم عرفني حجتك فإنك إن لم تعرفني حجتك ضللت عن ديني أما بعد فقط قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب صلوات على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر الأهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی سلامتی اور حضرت کے ظہور میں تعجیل اور تمام مؤمنین و مؤمنات اور عزاداران سید الشہداء علماء کرام کی سلامتی کے لیے باواز بلند صلوات ہدیہ فرمائے اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم عزیزان محترم عزائے سید الشہداء ہمارا کمال ہے اگر انسان انسان کامل بننا چاہتا ہو تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ امام حسین علیہ السلام کی عزا برپا کرے عزاداری صرف یہ نہیں کہ انسان امام حسین پہ روئے گریہ کرے یقیناً عزاداری کا سب سے بڑا مصداق امام حسین پہ گریہ کرنا امام حسین پہ رونا امام حسین پر ماتم کرنا لیکن فقط یہ نہیں اس کے علاوہ بھی کچھ چیزیں ہیں ان میں سے ایک چیز یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام کے دشمنوں سے نفرت کی جائے یعنی جب ہم کہیں یا حسین حسین مظلوم غریب کربلا غریب نینوا تو اس کے ساتھ ساتھ ہم امام حسین علیہ السلام کے قاتلوں سے نفرت کریں امام حسین علیہ السلام کے قاتلوں پر لعنت بھیجیں یہ مکمل عزاداری ہے عزاداری یعنی مظلوم کا ساتھ دیا جائے اور ظالم سے نفرت رکھی جائے یقیناً جب بھی ہم کہتے ہیں یا ہم سے کہا جاتا ہے کہ مظلوم کا ساتھ دو تو اس کے ساتھ ساتھ یہ جملہ اپنے ذہنوں میں ہمیشہ یاد رکھیں مظلوم کا ساتھ دینا تب ہی قابل قبول ہے جب آپ ظالم سے نفرت رکھیں امام امیر المؤمنین علیہ السلام نے اپنی آخری وصیتوں میں امام حسن و امام حسین علیہ السلام کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کونا للظالم خصما وللمظلوم عونا ظالم جابر کے ہمیشہ دشمن رہو اور مظلوم کے ہمیشہ مددگار رہو یعنی اگر آپ کو مظلوم کا ساتھ دینا ہے تو ظالم سے نفرت بہت ضروری ہے جب تک آپ ظالم سے نفرت نہیں کریں گے آپ مظلوم کا ساتھ نہیں دے سکتے عزیزان محترم آپ حضرات یقیناً میرے موضوع بحث کو سمجھ چکے ہوں گے میں کس فضا میں آپ حضرات کو لے کے جانا چاہ رہا ہوں عزاداری سید الشہداء
یا میں بغیر کسی مقدمہ صاف صاف الفاظ میں آپ کے سامنے بیان کروں، امام حسین علیہ السلام کو جو روز عاشورہ شہید کیا گیا، روز عاشورہ قتل کیا گیا، اب ہم سب کا فریضہ یہ ہے کہ ہم امام حسین علیہ السلام کے قاتلوں پر لعنت بھیجیں، ہم امام حسین علیہ السلام کے قاتلوں کو پہچانیں اور امام حسین علیہ السلام کے قاتلوں کو آشکار کریں۔ آپ حضرات کو بخوبی معلوم ہوگا دنیا میں جو بھی حادثہ ہوتا ہے، بڑا سا بڑا حادثہ، وہ بغیر کسی مقدمہ نہیں ہوتا۔ مثلا یہ داعش جو ہمارے سامنے آئی، ایسا نہیں کہ ایک دن میں میٹنگ رکھی گئی اور میٹنگ رکھنے کے بعد داعش بنا دی گئی، ایک دو دن میں آمادہ ہو گئی، نہیں آغا جان، جب بھی کوئی بڑا حادثہ یا جب بھی کوئی بڑا فاجعہ ہوتا ہے تو اس کے مقدمے بہت لمبے ہوتے ہیں، بہت دور دور تک جاتے ہیں۔ داعش کے حوالے سے اگر آپ پڑھیں، میں ان نجاست و خباستوں کا نام فی الحال نہیں لینا چاہ رہا ہوں، لیکن ایک اشارہ کرتا چلوں، داعش وہی جو پرانی فوجیں تھیں وہ ختم ہوئیں، اور ختم ہونے کے بعد اسی کے لوگوں نے پھر داعش کو تشکیل دیا، اور داعش کو تشکیل دینے کے بعد پہلے آہستہ آہستہ اندر اندر کام کرتے رہے، جب یہ مضبوط ہو گئے پھر یہ کھل کے سامنے آئے۔ تو خلاصہ کلام، کوئی بڑا حادثہ یا کوئی بڑا فاجعہ تب تک واقع نہیں ہوتا جب تک اس کا مقدمہ نہ رکھا جائے۔ عزیزان محترم، عاشورہ ایک سخت حادثہ ہے، ایک شدید حادثہ ہے، اور عاشورہ ایسا نہیں کہ یزید ابن معاویہ علیہ اللعنت والعذاب کھڑا ہوا اور کھڑا ہونے کے بعد خود ایک فیصلہ لے لیا امام حسین کے خلاف، اور امام حسین علیہ السلام کو بیعت پہ مجبور کیا، اور مجبور کرنے کے بعد کربلا یہ معلہ میں امام حسین کو اہل خانہ کے ساتھ شہید کر دیا، ایسا نہیں ہے۔ اس کے مقدمات ہیں، یقیناً اس کی ایک بنیاد ہے جو یزید و معاویہ جیسے لوگوں نے اس بنیاد پر عمل کیا اور امام حسین یا امام حسن علیہ السلام کو قتل کروایا۔ اگر آپ تاریخی حوادث کی طرف جائیں یا خود امام حسین علیہ السلام کے جملات کی طرف جائیں تو دیکھیں امام علیہ السلام کیا فرماتے ہیں۔ روز عاشورہ جب یہ تمام لوگ امام حسین علیہ السلام کے اطراف آ کے امام حسین کا محاصرہ کر لیا تو مولا نے ایک جملہ فرمایا، فرمایا کہ تم لوگ مجھے کیوں قتل کر رہے ہو؟ تو وہاں سے آواز آئی، ہمیں آپ سے کوئی دشمنی نہیں ہے، ہم آپ کو قتل نہیں کرنا چاہ رہے ہیں، اگر ہم آپ کو قتل کر رہے ہیں تو بغضاً لأبیک، آپ کے بابا کی دشمنی میں۔ یعنی امام حسین علیہ السلام کو کربلا کے میدان میں شہید کیا گیا تو امیر المؤمنین کی دشمنی میں شہید کیا گیا، کیونکہ جب یہ لوگ امیر المؤمنین کا کچھ نہ کر سکے، امیر المؤمنین سے ہمیشہ شکست کھائی، جنگ بدر میں شکست، جنگ صفین میں شکست، اور جنگ جمل میں شکست، ان تمام شکستوں کا بدلہ امام حسین سے روز عاشورہ لیا، تو یقیناً یہ لوگ اسی مقدمے پہ عمل کر رہے تھے، اسی کا بدلہ لے رہے تھے۔ یہ ان کے بیٹے ہیں کہ جن کے والدین نے، جن کے باپوں نے امیر المؤمنین کے ہاتھوں تماچے کھائے، یہ ان کے بیٹے تھے کہ جنہوں نے امیر المؤمنین علیہ السلام کو مارنے کی کوششیں کی اور امیر المؤمنین علیہ السلام کی تلوار سے واصل جہنم ہوئے۔ یہ جتنے بھی لشکر یزید میں تھے تقریباً ایسے ہی تھے۔ تو خلاصہ کلام، یہ اپنے باپوں کا بدلہ لینے کے لیے امام حسین علیہ السلام کو قتل کرنے کے لیے آئے۔ میں یقیناً زیادہ مقدمہ آپ حضرات کے سامنے بیان نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ آن لائن اور جو سوشل میڈیا پہ فی الحال مجالس ہے، میرے خیال سے 30 یا 35 منٹ بہترین، مفید اور مفصل ہے، اس میں تقریباً مواد آپ حضرات تک پہنچ جاتا ہے۔ اگر آپ روایتوں کی طرف جائیں یا روایتوں کو چھوڑیں، جو مشہور و معروف زیارت ہے جسے ہم زیارت عاشورہ کہتے ہیں، اس زیارت میں اگر آپ جملات پہ غور کریں، دقت کریں، تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ امام حسین علیہ السلام کا اصلی قاتل کون ہے۔ یقیناً یزید ابن معاویہ نے امام حسین کو قتل کیا، لیکن اس کے پیچھے بہت سارے مقدمے ہیں، اگر وہ مقدمے نہ ہوتے تو یزید کبھی امام حسین علیہ السلام کو قتل نہ کرتا، اگر وہ مقدمے نہ ہوتے تو کربلا میں یہ تیر نہ چلائے جاتے۔ بڑے خوبصورت جملات ہیں، فرماتے ہیں یہ جو روز عاشورہ خیموں میں آگ لگائی گئی، پتہ اس کے شعلے کہاں سے آئے تھے؟ اس کے شعلے فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے دروازے سے آئے تھے۔ کربلا میں جو شش ماہے کی گردن پہ تیر چلایا گیا،
करबला में जो शिशमाहे की गर्दन पे तीर चलाया गया, ये पता है किसकी सुन्नत पे अमल किया जा रहा है? उन्हीं लोगों की सुन्नत पे अमल किया जा रहा है कि जिन्होंने फातिमा जहरा सलामुल्लाहि अलैहा के शिखम में बच्चे को शहीद कर दिया था, ये उन्हीं की सुन्नत पे अमल कर रहे हैं। उन्होंने एक मुकद्दमा बनाया, बड़ा खूबसूरत जुमला अल्लामा अमीनी रहमतुल्लाहि अलैहि फरमाते हैं करबला में जो लोग इमाम हुसैन अलैहि सलातो व सलाम को कत्ल करने आए थे, ये सब के सब वो लोग थे कि जिन्होंने गदीर को भुलाने की कोशिश की, या इनके अजदाद ने गदीर को भुलाने की कोशिश की। वो लोग कि जिन्होंने गदीर को भुलाया, वो लोग कि जिन्होंने गदीर का इनकार किया, वो लोग कि जिन्होंने गदीर के मौला के मुकाबले में क़याम किया, वो असली इमाम हुसैन अलैहि सलातो वस्सलाम के कातिल हैं। क्योंकि अगर गदीर में जिसे रसूलुल्लाह ने मौला बनाया था सब कबूल कर लेते तो यकीनन ना ही अमीरुल मोमिनीन की शहादत वाक़ होती, ना इमाम हसन की शहादत वाक़ होती, और ना ही इमाम हुसैन अलैहि सलातो वस्सलाम को करबला के मैदान में शहीद किया जाता। बाज़ अफराद कहने लगते हैं कि भैया यजीद तक लानत भेजो, यजीद ने शहीद किया इमाम हुसैन को, दूसरों की क्या गलती। मैं सीधा सीधा उनसे सवाल करूंगा, यजीद को खलीफा किसने बनाया? मुआविया। खूब मुआविया पे लानत क्यों? कि क्योंकि इसने यजीद को खलीफा बना दिया और ये ख़ुद बहुत गलत था। खूब अब ये भी तो देखें, मुआविया को खलीफा किसने बनाया, या उसे कि जिसने मुआविया को खलीफा बनाया उसे किसने खलीफा बनाया? ये सिलसिला बहुत आगे तक जाएगा, और इमाम हुसैन के कत्ल के असली जिम्मेदार वही लोग हैं जिन्होंने अली के मनसब को छीना, जो अली की गद्दी पे बैठे, जो अली के मनसब खिलाफत पे बैठे, वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कातिल हैं। और ये जुमले किसी खतीब या जोश में आके नहीं कहे जा रहे हैं, तारीख के हकायक हैं। और मेरे ख्याल से इन जुमलों को पोशीदा करना आशूरे के साथ एक बड़ी खयानत है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का कातिल सिर्फ यजीद को मानना आशूरे के साथ एक बड़ी खयानत है, एक बड़ी खयानत है। मैं इंशाल्लाह रिवायत बयान करूंगा, जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तीर लगा तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, फरमाया मैं किसकी शिकायत करूंगा। अभी इंशाल्लाह आप हजरात के सामने रिवायत बयान करूंगा, उससे पहले ज़ियारत आशूरा जो हम रोज़ पढ़ते रहते हैं और अय्याम अज़ा में तकरीबन हमारे शिया रोज़ तलावत करते हैं ज़ियारत आशूरा की। ज़ियारत आशूरा हम रोज़ पढ़ते हैं और हमने सुन भी रखा है कि ज़ियारत आशूरा पढ़ने का बहुत ज़्यादा सवाब है। मुश्किल हो ज़ियारत आशूरा पढ़ो, परेशान हो ज़ियारत आशूरा पढ़ो, पुरसा देना हो ज़ियारत आशूरा पढ़ो, रोना हो ज़ियारत आशूरा पढ़ो। कभी हमने गौर किया ज़ियारत आशूरा में क्या है? ज़ियारत आशूरा के जुमलों पर कभी हमने गौर किया? हमने याद कर रखी हैं ज़ियारत आशूरा, रट रखी हैं ज़ियारत आशूरा। कभी आपने इस जुमले पे गौर किया? फ़लअनल्लाहु उम्मतन अससत असासत ज़ुल्म वल जौर अलैकुम अहलल बैत वलअनल्लाहु उम्मतन दफअतकुम अन मकामिकुम व अज़ालतकुम अन मरातिबिकुम अल्लती रत्तबकुम अल्लाहु फीहा। कभी गौर किया इन जुमलों में? क्या जुमला है? फ़लअनल्लाहु उम्मतन अससत असासत ज़ुल्म वल जौर अलैकुम। खुदा लानत करे उस उम्मत पर कि जिसने आप पर जुल्म जौर की बुनियाद रखी है। ज़ियारत आशूरा में ये भी नुक्ता आप हज़रात के सामने बयान करता चलूँ, ज़ियारत आशूरा में यजीद पे एक दो मरतबा लानत है। बार बार उन लोगों पे लानत हो रही जिन्होंने बुनियाद रखी, जिन्होंने बुनियाद रखी उन पे लानत हो। एक जगह नहीं और आगे जाएँ, हम क्या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ ख़िताब करते हैं, कभी हमने गौर किया इस जुमले में? हम कहते हैं या अबा अब्दुल्लाह इन्नी अतकर्रबु इलल्लाह व इला रसूलिही व इला अमीरिल मुमिनीन व इला फातिमा व इलल हसन व इलैका बिमवालातिक व बिल बराअति मिम्मन अससा असास ज़ालिक व बना अलैहि बुनियाना। ए अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन, मैं आपके करीब होता हूँ, रसूलुल्लाह के करीब होता हूँ, अमीरुल मोमिनीन के करीब होता हूँ, फ़ातिमा सलामुल्लाहि अलैहा के करीब होता हूँ, इमाम हसन के करीब होता हूँ। किसके ज़रिए? मोहब्बत के ज़रिए। और अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के दुश्मनों से बराअत के ज़रिए मैं आपसे करीब होता हूँ। और फिर जुमला क्या है? वबिल बराअति मिम्मन अससा असासा ज़ालिक वबना अलैहि बुनियाना। उन लोगों से बराअत और बेजारी और उन पर लानत करने के ज़रिए से मैं आपसे करीब होता हूँ। किन लोगों पर? जिन्होंने इसकी बुनियाद रखी, ज़ुल्म जौर की जिन्होंने बुनियाद रखी, जो तमाम खुराफात और तमाम खबासतों और तमाम नजासतों की असल हैं।
उनसे हम बराअत करते हैं, उनसे हम बेजारी करते हैं। वजराफ़ी ज़ुल्म ही वजौरही अलैकुम वअला अशियाइकुम। और इन्होंने ये बुनियाद रखी और यजीद व मुआविया जैसे लोगों ने इसी बुनियाद पर अमल करते हुए आप पर ज़ुल्म जोर जारी रखा। ये जुमला कभी आपने गौर किया, असा असासा ज़ालिक, जिन्होंने बुनियाद रखी। कौन वो लोग हैं जिन्होंने बुनियाद रखी? या इसी तरह से और जाएं, ज़ियारत आशूरा में लानत हो रही है, किन लोगों पे लानत? अल्लाहुम्मा लअन अव्वल ज़ालिमिन ज़लम हक मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व आखिर ताबिअ लहू अला ज़ालिक। पहले ज़ालिम पर लानत हो, ये पहला ज़ालिम कौन है? फिर उसके बाद जो उसके बाद वाले ज़ालिम आए, उन सब ने उसी पहले ज़ालिम की इत्तबा की, पैरवी की। ये कौन है वो लोग? फिर इसी तरह से और आगे जाएं, खुलासे कलाम ज़ियारत आशूरा को उलमा ज़ियारत बराअत कहते हैं। अगर मैं कहूँ ज़ियारत तबर्रा तो बुरा ना होगा, मायूब ना होगा। ज़ियारत आशूरा में बराअत भरी हुई है। आयतुल्लाह बहजत से जब पूछा गया कि तबर्रा अफ़ल है ये तवल्ला, तो फरमाया तबर्रा कि क्यों कि ज़ियारत आशूरा तुमने पढ़ी है? ज़ियारत आशूरा में पहले 100 मरतबा 100 मरतबा लअन है, फिर 100 मरतबा सलावात है, सलाम है। पहले 100 मरतबा लअन है यानी बराअत पहले, फिर उसके बाद तवल्ला। पहले इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के दुश्मनों से नफ़रत करें, पहले उन लोगों से नफ़रत करें जिन्होंने इमाम हुसैन को रोज़े आशूरा करबला में शहीद किया। कभी गौर किया इन जुमलों पे? खुल्लम खुल्ला, खुल्लम खुल्ला लानत हुई है। किन लोगों पे लानत हुई, गौर करें और मुझे बताएं क्या समझेंगे इससे आप? जुमले हैं ज़ियारत आशूरा के, अल्लाहुम्मा खुस्स अंता अव्वल ज़ालिमिन बिललअन मिन्नी वब्दा बिही अव्वलन थुम्मा अस्सानिया वस्सालिसा वर्राबिअ। ये पहला, दूसरा और तीसरा, चौथा कौन है? वल यजीद खामिसा, यजीद पांचवा, और फिर चार को तो आप खुद ब खुद समझ गए होंगे। कौन है ये लोग जिनके ऊपर लानत भेजी जा रही है? बाज़ अफराद कह देते हैं यहां पे नाम नहीं, यकीनन नाम है। अगर ऐसे देखा जाए तो फिर कुरान में कहीं पे भी अली का जिक्र नहीं है, कुरान में कहीं पे भी अली का नाम नहीं है। यकीनन ये नाम है। अव्वल कौन है आपको पता है? सानी कौन है आपको पता है? सालिस कौन है आपको पता है? राबिया कौन है आपको पता है? खामिस कौन है आपको पता है? इन पे लानत भेजी गई है, ज़ियारत आशूरा में लानत भेजी गई। कौन, क्यों लानत भेजी गई? ये लोग कौन है जिन्होंने बुनियाद रखी ज़ुल्म जौर की? तो समझ में ये आता है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कातिल वो लोग हैं जिन्होंने गदीर को बुलाया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कातिल वो लोग हैं जिन्होंने अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के मनसब को छीना। वो इमाम हुसैन के कातिल हैं जिन्होंने बुनियाद रखी ज़ुल्म जौर की, और बुनियाद वहीं रखी गई जिसका नाम है सकीफ़ा। अगर सकीफ़ा ना होती तो कुछ ना होता। जितने भी ये ज़ुल्म जौर हुए हैं उसके बानी सकीफ़ा है। तमाम मजालिम की शुरुआत सकीफ़ा से हुई है। सबसे पहली जगह कि जहां अली के हक को छीना गया, उस जगह का नाम है सकीफ़ा। सकीफ़ा ने पूरे इस्लाम को ख़राब कर दिया, तबाह बर्बाद कर दिया। कैसे ना बयान किए जाए ये तमाम मतालिब, ज़ियारत आशूरा में मौजूद है। वो शेर जो यजीद इब्न मुआविया लानतुल्लाह अलैह ने मिंबर पे बैठ के पढ़ा था, लअबत हाशिम बिल मुल्क फला खबर जाअ वला वहय नज़ल, कि ये बनी हाशिम मिल्कियत से, मनसब से और हुकूमत से खेल रहे हैं। यानी ये मनसब चाह रहे हैं, हुकूमत चाह रहे हैं, खिलाफत चाह रहे हैं, हुक्मरानी चाह रहे हैं। कोई खबर वबर नाजिल नहीं हुई, कोई वही नाजिल नहीं हुई। आपने तारीख का मुताला फरमाया, यकीनन आपने तारीख में देखा होगा कि कौन वो लोग हैं जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तोहमत लगाई कि कोई वही वगैरह नाजिल नहीं होती है, सर सब का सब जादू टोना है। किसने कहा था, किसने ये इल्ज़ाम लगाया? खुद आप अहले तसन्नुन की किताबों में जाएं, देखें कौन थे वो लोग जिन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि ये सारा का सारा जादू है, कोई वही वगैरह नाजिल नहीं होती। खुद जो उन लोगों ने कुछ लोगों के सामने कहा था, वही शेर यजीद इब्न मुआविया ने मिंबर पे बैठ के पढ़ दिया, उनके मकसद पे अमल किया। आज जो हम ये करबला के मसायब पढ़ते हैं, करबला के मसायब में देखिए तीर का लगना, खैमों का जलना, प्यास की शिद्दत, अगर आप गौर करें तो सारी कड़ियाँ सकीफ़ा से मिलती हैं। मैंने शुरुआत में बयान किया था
ये जो तीर अली असगर की गर्दन पे लगा, ये जो तीर अबुल फज़ल अब्बास के बाजुओं पे लगा, ये जो तीर जनाब अली अकबर के लगा, जनाब कासिम के लगा, आन मोहम्मद के लगा, इमाम हुसैन के लगा, ये तीर दर हकीकत उमर सअद ने नहीं चलाया था। जो पहला तीर करबला में उमर सअद ने खेमों की जानिब फेंका, उमर सअद ने नहीं फेंका। ये जो तीर हुरमुला ने चलाया, हुरमुला ने नहीं चलाया। हकीकत अगर देखी जाए तो ये तीर सकीफ़ा से चला है, जो 500 साल तक जख्मी करता हुआ करबला तक पहुँचा है। उलमा के अकवाल पढ़ें, देखें किस तरह से इन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर ज़ुल्म सितम ढाए। इसके बानी वही लोग हैं, ये जो शिशमाहे को शहीद किया गया इसके बानी वही लोग हैं। शिकम मादर में बच्चा पहले वहीं शहीद किया गया। ये जो खैमों में आग लगाई गई इसके बानी वही लोग हैं। ये उसी आग के शुले हैं जो आग फातिमा जहरा सलामुल्लाहि अलैहा के दरवाजे में लगाई गई थी। बड़ा खूबसूरत आयतुल्लाह गरवी इस्फहानी फरमाते हैं, फमा रमाहु इज़ रमाहु हुरमुला, के हुरमुला ने तीर नहीं चलाया, वो जो तीर चला था वो हुरमुला ने नहीं चलाया। वह इन्नमा रमाहु मन महदला, बल्कि वो तीर उसने चलाया कि जिसने इसकी बुनियाद रखी। और बुनियाद किसने रखी, यानी गोया जो करबला में हुरमुला ने तीर चलाया ये कहीं और से आया था, इसकी बुनियाद सकीफा है। सहमुन अता मिन जानिब सकीफा व क़ौसुहु फी यदिल खलीफा, तीर सकीफा की जानिब से आया और उसकी कमान खलीफा के हाथों में थी। वमा असाब सहमुहु नहर सबी बल कब्द अद्दीन व मुहजतन नबी, और ये तीर जो जनाब अली असगर के लगा दर हकीकत अली असगर के नहीं लगा, इस बच्चे के नहीं लगा, बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के सीने पे लगा, दीन के सीने पे लगा। ये किसने चलाया तीर, उसी सकीफा ने चलाया कि जिसने जुल्म की बुनियाद रखी। हम सब का फरीज़ा इमाम हुसैन अलैहि सलातो वसलाम के हकीकी कातिल की आशनाई है। हम सब पहचाने इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को किसने शहीद किया, हम सब पहचाने इस जुल्म की बुनियाद किसने रखी। हम उस पर लानत करेंगे जिसने बुनियाद रखी। और मैंने शुरुआत में जुमला कहा था, फिर से मैं वो जुमला दोहरा रहा हूँ, अगर कोई इंसान इमाम हुसैन के हकीकी कातिलों से आशना ना हो तो वो गोया आशूरे में खयानत कर रहा है। हम सब कुछ बर्दाश्त कर सकते हैं लेकिन आशूरे में खयानत बर्दाश्त नहीं कर सकते। अल्लामा अमीनी रहमतुल्लाह अलैह जब रोज़े आशूरा करबला में खड़े थे, बगदाद से कुछ उलमा आए, अहले सुन्नत उलमा, तो उन्होंने अल्लामा अमीनी से कहा, अल्लामा अमीनी ये क्या हो रहा है, ये शिया किस तरह से रो पीट रहे हैं और किस तरह से मातम कर रहे हैं और क्या क्या कर रहे हैं, कमे लगा रहे हैं, जंजीरें मार रहे हैं, क्या किस्सा है, ये क्यों इमाम हुसैन के आज़ा में शिद्दत कर रहे हैं, ये क्यों अपने आप को मार पीट रहे हैं। अल्लामा अमीनी रहमतुल्लाह अलैह ने जुमला फरमाया कि अगर शियान हैदर कर्रार रोज़े आशूरा के मुकाबले में इस तरह की शिद्दत ना करते, इस तरह से आज़ादारी ना करते, तो यकीनन तुम आशूरे को भुला देते जिस तरह तुमने गदीर को भुला दिया। गदीर में 1,25,000 का मजमा, जिसने सुना रसूलुल्लाह खड़े हुए और अली को बुलंद किया और फरमाया मन कुंत मौला फहाज़ा अलीयुन मौला, लेकिन क्या हुआ, सबने गदीर भुला दी। और गदीर भुलाने का नतीजा है करबला, अगर गदीर याद रखी जाती तो कभी करबला वाक़ ना होती। हम सब का फरीज़ा है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हकीकी कातिलों से आशनाई हासिल करें, जाने इमाम हुसैन के हकीकी कातिल कौन थे। और जिस तरह से हमने यजीद के चेहरे से नकाब हटा दी, इतनी लानत की, आज दुनिया यजीद को बुरा समझने लगी, इसी तरह उन चेहरों से भी नकाबे हटाएं कि जो असली इमाम हुसैन के कातिल हैं, जो सैयदा के कातिल हैं, जो अमीरुल मोमिनीन के कातिल हैं, जो इमाम हसन के कातिल हैं, उनके चेहरों से नकाबे हटाएं। और नकाबे तब हटाएंगे जब हम लोगों को हकायक से आशना करें, लोगों को हकीकतें बताएं। हम किसी शय के मुखालिफ नहीं हैं, हम पूरी दुनिया को अपना भाई समझते हैं, हम हिंदुओं को भी भाई समझते हैं, अहले सुन्नत को भी भाई समझते हैं, क्रिश्चियंस को भी भाई समझते हैं, सबको हम अपना भाई समझते हैं और उनके साथ बेहतरीन ज़िंदगी बसर करते हैं। अगर उन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत होगी तो हम उनकी ज़रूरतें पूरी करेंगे, लेकिन हमारा उनसे मजहबी इत्तेहाद नहीं है, मजहबी इत्तेफाक नहीं है,
ऐसा नहीं है कि जिस चीज़ को वो मानते हो हम भी उस चीज़ को मानने लगे, नहीं आगा जान ऐसा नहीं है, या जिस चीज़ को हम मानते वो भी मानने लगे, नहीं हम ये नहीं कहते। आप अपने दीन के असूल पे अमल करें, हम अपने दीन के असूल पे अमल करेंगे, मुंतहा हम तौहीन नहीं करेंगे, तुम हमारी तौहीन ना करो, बस इसके सिवा कुछ नहीं है। तमाम उलमाए किराम इस चीज़ के कायल हैं। तो अज़ीज़ान मुहतरम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कातिलों को पहचानें और उन कातिलों के चेहरों से नकाब हटाएं। मैंने शुरुआत में आप हजरात के सामने बयान किया था कि मैं एक रिवायत की तरफ इशारा करूंगा। रिवायतों में मिलता है, रिवायत काफ़ी तुलानी है, मैं खुलासतन आप हजरात के सामने बयान करता चलूँ और इस रिवायत का हवाला भी देता चलूँ। मुमकिन है बाज़ अफराद के जहनों में आए ये भी नुक्ता आप हजरात के सामने बयान करता चलूँ, अगर मेरी मजालिस में कोई भी नुक्ता या जो मैंने अहादीस बयान की, क्योंकि जब इंसान मिंबर पे बैठता है मजलिस ख़िताब करता है तो दौरान मजलिस हवाले जात पेश करना थोड़ा सा सख्त होता है, एक तो मजलिस की रविश के ख़िलाफ़ हो जाता है और दूसरा वक्त भी ज़ाया होता है। तो अगर किसी को हवाले की ज़रूरत हो, जो रिवायतें मैंने बयान की हैं वो कमेंट्स या फिर किसी ज़रिए से मुझ तक पहुँचा सकते हैं, इंशाल्लाह आप हज़रात को तमाम रिवायतों का जो जो मैंने बयान किया आपके सामने हवाला जात पेश करूँगा। इस रिवायत का मैं आप हज़रात के सामने हवाला देता चलूँ, लुहूफ सफ़ा नंबर 172, नफ्सुल महमून सफ़ा नंबर 325 और इसी तरह बिहारुल अनवार जिल्द नंबर 45 सफ़ा नंबर 53, मख्तले ख़्वारिज़्मी अवालिमुल उलूम और इसी तरह इसके अलावा बहुत सारी किताबें जो मैं बयान नहीं कर सकता फ़िलहाल। रिवायत है कि जब रोज़े आशुरा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम घोड़े पे सवार थे, जंग कर रहे थे, इतने में किसी लाइन ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की गर्दन पे तीर मारा। जैसे ही इमाम अलैहिस्सलाम की गर्दन पे तीर लगा, रिवायतों में मिलता है परनाली की तरह इमाम हुसैन की गर्दन से खून बहने लगा, खून जारी हो गया। इमाम ने पहले उस खून को रोकने की कोशिश की, जब वो खून नहीं रुका, रिवायतों की ये जुमले मैंने आप हजरात के सामने बयान किए, रिवायत कहाँ कहाँ मौजूद है। इमाम अलैहिस्सलाम ने उस खून को अपने चुल्लू में लिया और अपने मुंह पे मला और फरमाया, मैं इसी हाल में अपने जद रसूलुल्लाह और अपने बाबा अली से मुलाकात करूँगा और मैं उनसे कहूँगा कि मुझे यजीद ने नहीं मारा, उमर सअद ने नहीं मारा, शिमर ने नहीं मारा, बल्कि उसने मारा है कि जिसने इसकी बुनियाद रखी। बाकायदा रिवायत में लफ्ज़ है, कतलनी फलानन व फलाना, फला व फला ने मुझे मारा है। उलमा फरमाते हैं फला व फला से मुराद खलीफे अव्वल थानी है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने रोज़े आशूरा ये फरमाया कि मुझे यजीद व मुआविया ने नहीं मारा, बल्कि उसने मारा कि जिसने इसकी बुनियाद रखी। और करबला में जितने भी हवादिस पेश आए, असली कातिल वही लोग हैं जिन्होंने ज़ुल्म व सितम की बुनियाद रखी। ये जो 11 मुहर्रम को सैदानियों के हाथों में रसद बांधी गई, सैयद सज्जाद के गले में तौक डाला गया, कमर में लंगर डाला गया, ये उन्हीं की सुन्नत पे अमल कर रहे हैं। ये वही रस्सी है जो रस्सी अली के हाथों में बांधी गई थी, जो रस्सी अली की गर्दन पे बांधी गई थी, ये वही रस्सी है। करबला में जो कुछ हुआ वो इनकी वजह से हुआ। हाँ आज़ादारों, आज 7 मुहर्रम है, हमारे यहाँ 7 मुहर्रम को जनाब कासिम के मसायब पढ़े जाते हैं। जनाब कासिम के जो टुकड़े करबला के मैदान में पामाल हुए, जनाब कासिम का जो लाशा पामाल हुआ, इसके भी बानी वही लोग हैं जिन्होंने ज़ुल्म व सितम की बुनियाद रखी। रिवायतों में मिलता है जनाब कासिम बार बार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास आते हैं और फरमाते हैं, चचा मुझे मरने की इजाज़त दे दे। जनाब कासिम की तरफ मुखातब होकर फरमाते, बेटा कासिम, तुम मेरे भाई हसन की निशानी हो, मैं कैसे तुम्हें मरने की इजाज़त दे दूँ। बाज़ रिवायतों में मिलता है इमाम हुसैन ने जनाब कासिम का इम्तिहान लिया, फरमाया, ज़रा मुझे बताओ मौत तुम्हारे नज़दीक कैसी है। जनाब कासिम फरमाते हैं, चचा मौत शहद से ज़्यादा शीरी है। ये करबला में देखें, कुव्वत ईमानी देखें, ईमानी ताकत देखें, जोश देखें, जज्बा देखें,
जब जनाब कासिम को इमाम हुसैन ने इजाज़त ना दी तो अपनी माँ के पास दौड़ते हुए गए और जाने के बाद माँ से कहा, अम्मा जान चचा हुसैन मुझे मरने की इजाज़त नहीं दे रहे। चचा हुसैन बार बार फरमा रहे तुम मेरे भाई की निशानी हो, मैं तुम्हें कैसे इजाज़त दे दूँ। माँ ने कहा, बेटा कासिम तुम्हें याद है आखिरी लम्हात में तुम्हारे बाबा ने तुम्हारे बाजू पे एक तावीज़ बांधा था और तुमसे कहा था जब भी कोई सख्त मौका पड़े तो इस तावीज़ को खोल लेना, इससे सख्त मौका क्या हो सकता है। हुसैन करबला के मैदान में तको तन्हा है, कोई यावर व मददगार नहीं है, कोई मदद करने वाला नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है, बेटा कासिम ज़रा उस तावीज़ को खोलो। तावीज़ को खोला गया, क्या देखा, इमाम हसन अलैहिस्सलाम वसीयत फरमा रहे बेटा कासिम जब भी करबला के मैदान में तुम देखना तुम्हारा चचा तुम्हारा मौला हुसैन तक तन्हा हो जाए, कोई मदद करने वाला ना हो तो खबरदार अपनी जान देने में ये कुर्बानी में बिल्कुल कोताही ना करना, इमाम हुसैन पे मेरी तरफ से कुर्बान हो जाना। बस वो तावीज़ लिया और दौड़ते हुए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में पहुँचे। रवायतों के जुमले हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास जब जनाब कासिम पहुँचे तो मुस्कुरा रहे हैं, खुशी तारी है। देखिए शहादत का जोश कितना ज़्यादा है, जज्बा कितना ज़्यादा है, क्या हम हुसैन पे फिदा होने जा रहे हैं, हम अपने आका पे फिदा होने जा रहे हैं, अपने मौला पे फिदा होने जा रहे हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास जब वो तावीज़ ले के गए, इमाम रोने लगे, अपनी आँखों से लगाया, जनाब कासिम को इजाज़त दे दी। रवायतों में मिलता है जनाब कासिम का कद इतना छोटा था कि कोई ज़रा जनाब कासिम के बदन पे ना आ रही थी। खुलासा, जनाब कासिम को अलविदा कहा, इमाम हुसैन ने मैदान कारजार में पहुँचे, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कासिम की जंग देख रहे हैं। क्या खूबसूरती के साथ जनाब कासिम जंग कर रहे हैं, दुश्मनों को वासिले जहन्नम कर रहे हैं और ख़िताब करके फरमा रहे हैं, तुम मेरे बाबा तुम मेरे चचा हुसैन को मारने के लिए आए हो, तुमने मेरे चचा हुसैन को परेशान किया, तुमने मेरे चचा हुसैन को अजियतें दी, तुमने अकबर को शहीद किया, तुम अली असगर को मारने के लिए आए हो, तुम मेरे चचा अब्बास को मारने के लिए आए हो। आज़ादारो रवायतों के जुमले हैं, जनाब कासिम खूब जंग कर रहे हैं, खूब बेहतरीन जंग कर रहे हैं। एक लाइन जनाब कासिम के पीछे से बर्छी मारता है, उस बर्छी के असर से जनाब कासिम घोड़े से जमीन पे तशरीफ लाए। अब जो आवाज बुलंद की, चचा मेरा आखिरी सलाम कबूल हो, रवायतों में मिलता है बस जैसे ही ये सुना, एक तरफ से इमाम हुसैन दौड़े, दूसरी तरफ से मौला अब्बास दौड़े, इधर के घोड़े उधर, उधर के घोड़े इधर। रवायतों में मिलता है जब जनाब कासिम के लाशे पे पहुंचे, क्या देखते हैं, जनाब कासिम का लाशा टुकड़ों में पामाल हो चुका है, एक गठरी में जनाब कासिम के टुकड़े रखे। अब जब खैमों की जानिब गए तो क्या देखते हैं, जनाब कासिम की लाश की तरफ देखते हैं, सर को झुकाते हैं, ज़ैनब कुबरा के पास पहुंचे, ज़ैनब कुबरा के हवाले किया कि मुझ में ज़कत नहीं है, मैं कासिम की माँ के सामने जाऊँ और कासिम की माँ को ये कासिम के टुकड़े। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, रदम बिकदाएहि व तस्लीमन लिअम्रिह। اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل الساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا। परवरदिगार हमारी इस मुख्तसर से इबादत को कबूल फरमा, इमाम ज़माना की ज़हूर में तहजील फरमा और हम सब को मौला के नासर व अंसार में शुमार फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, मा तमी हुसैन।